बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। आइए सीखते हैं कैनवा में ऑडियो इफ़ेक्ट्स या ऑडियो असरात का इस्तेमाल। तो चलिए देखिए स्टेप बाय स्टेप। उम्मीद करती हूँ कि तमाम स्टेप्स समझ आ गए होंगे। अगर कुछ समझ नहीं आया तो कमेंट में पूछिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए ताकि और लोग भी सीख सकें। चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को दबाइए। शुक्रिया, खुश रहिए, अल्लाह हाफ़िज़।